ਇਹ ਬੜੀ ਨਿੰਦਰਯੋਗ ਘਟਨਾ ਹੋਈ ਹੈ ਔਰ ਜਿਸ ਦੇ ਲਈ ਆਖਰੀ ਮੌਕਾ ਇੱਕ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਜੀ ਨੂੰ ਪਰਸੋਂ ਕੱਟ ਕਰਕੇ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਔਰ ਉਦਣ ਜਾਂ ਤਾਂ ਉਹ ਆਪਣਾ ਸਪਸ਼ਟੀਕਰਨ ਦੇਣਗੇ ਔਰ ਸੰਗਤੀ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਫੀ ਮੰਗਣਗੇ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਪਿੰਡ ਦੀ ਸੰਗਤ ਨੇ ਫੈਸਲਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣੀ ਸੰਗਤ ਦੀ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਕਮੇਟੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬਣਾ ਕੇ ਉਸ ਤੋਂ ਅਗਲਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਜਿਹੜਾ ਸੁਚੱਜੇ ਢੰਗ ਨਾਲ ਅਕਾਲ ਤਖਤ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਮਰਿਆਦਾ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਚਲਾਉਣਗੇ ਔਰ ਲਗਭਗ 3 ਵਾਰ ਉਸ ਨੂੰ ਸੰਗਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੇਸ਼ ਹੋਣ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਦਰਖਾਸਤ ਦਿੱਤੀ ਜਾ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਵੀ ਉਹ ਸੰਗਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਵੇ ਪਰ ਉਹ ਆਪਣੀ ਜਿੱਦਬਾਜ਼ੀ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਕਾਰਨਾਂ ਕਰਕੇ ਸੰਗਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੇਸ਼ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ ਔਰ ਆਪਣੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸੁਖਿਆ ਰਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਜਾ ਕੇ ਉਸਨੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰਵਾ ਕੇ ਕਿਹਾ ਤਾਂ ਵੀ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਆਪ ਹੀ ਮਾਫ਼ ਕਰਵਾ ਦਿਆ ਸਾਰੀ ਪਿੰਡ ਦੀ ਸੰਗਤ ਜਿਹੜੀ ਆ ਇਸ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਕਮੇਟੀ ਦੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਦੇ ਧਿਆਨ 'ਚ ਲਿਆਉਂਦੀ ਸੀ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀਆਂ ਸਾਂਭਣ ਵਾਲੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਇਹ ਪਤਾ ਕਿ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਅੰਦਰ ਦੀ ਮਰਿਆਦਾ ਕਿਵੇਂ ਬਹਾਲ ਕਰਨੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਦੇਖੋ ਪ੍ਰਧਾਨ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਅਹੁਦਾ ਹੁੰਦਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹਨੂੰ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੀ ਮਰਿਆਦਾ ਬਾਰੇ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਉੱਥੇ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਆ ਸੋ ਆਪਾਂ ਮੁੱਛਾਂ ਨੂੰ ਵੱਢ ਦੇ ਕੇ ਕੋਈ ਬਣਦਾ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨੇ ਖੁਦ ਕਿਹਾ ਵੀ ਮੈਂ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ ਗਾਣੇ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਐਡਿਟ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਨੇ ਕੀਤੀ ਸ਼ਰਾਰਤੀ ਹੱਥ ਰੱਖਦਾ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਹੀ ਉੱਥੇ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਤੁਰਨਾ ਆ ਉਹ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਮੁੱਛਾਂ ਨੂੰ ਵੱਢ ਦੇਣਾ ਤਾਂ ਸਾਬਤ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਉਹ ਖੁਦ ਜਿਹੜਾ ਆ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸੀ ਵੀ ਉਸਦੇ ਉੱਪਰ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਗਾਣਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਲੱਗੇ ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਵੀ ਹੋਈ ਆ ਉਹਨੇ ਘਰ ਬੈਠੇ ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗੀ ਦੇਖੋ ਘਰ ਬੈਠੇ ਮਾਫ਼ੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਦੇਣ ਦਾ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਬਣਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਜਿੱਥੇ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੀ ਬੇਅਦਬੀ ਹੋਈ ਆ ਉਸੇ ਗੁਰੂ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਪੂਰੀ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਕਮੇਟੀ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਬਾਅਦ ਉਹ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਵੀ ਉੱਥੇ ਸੱਦੇ ਜਾਊਂਗਾ ਸਦਕੇ ਜੇਕਰ ਉਹ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਫ਼ੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਨਹੀਂ ਮੰਗਦਾ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਉੱਪਰ ਪਰਚਾ ਵੀ ਜਿਹੜਾ 295 ਦਾ ਉਸੇ ਦਿਨ ਜਿਹੜਾ ਆ ਉਹਦੇ ਉੱਪਰ ਕਰਾਇਆ ਜਾਊਂਗਾ ਕੋਈ ਅੱਗੇ ਨਹੀਂ ਪਾਇਆ ਜਾਊਂਗਾ ਨਜ਼ਦੀਕੀ ਪਿੰਡ ਵੀਰਕਾ ਦੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਰਵਿਦਾਸ ਭਵਨ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਰਣਜੀਤ ਲਾਲ ਦੀ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ 'ਤੇ ਕਾਫ਼ੀ ਵਾਇਰਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਧਾਨ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਵਿਖੇ ਜਿੱਥੇ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਹੋਇਆ ਹੈ ਉਸ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਮੁੱਛਾਂ ਨੂੰ ਵੱਟ ਦਿੰਦਾ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ ਅਤੇ ਉਸ ਵੀਡੀਓ 'ਚ ਗੀਤ ਵੀ ਲਾਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਜਿਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕਾਫ਼ੀ ਵਿਵਾਦ ਪੈਦਾ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ ਅਤੇ ਸੰਗਤਾਂ ਵਿੱਚ ਕਾਫ਼ੀ ਗੁੱਸਾ ਵੀ ਪਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਮਾਮਲਾ ਲਗਾਤਾਰ ਤੂਲ ਫੜਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਪਿੰਡ 'ਚ ਵੱਖ ਵੱਖ ਸਿੱਖ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਟਾਈਗਰ ਫੋਰਸ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਪਿੰਡ ਵਿਰਕਾ ਦੀ ਪੰਚਾਇਤ ਅਤੇ ਪਿੰਡ ਵਾਸੀਆਂ ਦਾ ਇਕੱਠ ਹੋਇਆ ਹੈ ਇਸ ਮੌਕੇ ਟਾਈਗਰ ਫੋਰਸ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮੁਖੀ ਜੱਸੀ ਤੱਲਣ ਸਰਦਾਰ ਸੁਖਦੇਵ ਸਿੰਘ ਖਾਲਸਾ ਫਗਵਾੜਾ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸ਼੍ਰੀ ਸੁਖਚੈਨ ਆਣਾ ਸਾਹਿਬ ਫਗਵਾੜਾ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਇਸ ਮੌਕੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਵਿੱਚ ਵਾਪਰੀ ਇਹ ਘਟਨਾ ਮੰਦਭਾਗੀ ਹੈ ਅਤੇ ਜੇਕਰ ਪ੍ਰਧਾਨ ਖੁਦ ਅਜਿਹੀ ਹਰਕਤ ਕਰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਕੀ ਸੰਦੇਸ਼ ਦੇਣਗੇ ਇਸ ਹਰਕਤ ਲਈ ਉਸ ਨੂੰ ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗਣ ਲਈ ਕਿਹਾ ਸੀ ਪਰ ਰਣਜੀਤ ਲਾਲ ਨਾ ਤਾਂ ਪਿੰਡ ਦੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ 'ਚ ਆਇਆ ਅਤੇ ਨਾ ਹੀ ਗ੍ਰਾਮ ਪੰਚਾਇਤ ਅਤੇ ਪਿੰਡ ਵਾਸੀਆਂ ਦੇ ਇਕੱਠ 'ਚ ਪਿੰਡ ਵਾਸੀਆਂ ਵਿੱਚ ਗੁੱਸਾ ਹੈ ਕਿ ਉਸ ਨੂੰ ਵਾਰ ਵਾਰ ਪਿੰਡ 'ਚ ਬੁਲਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਉਹ ਪਿੰਡ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਗਲਤੀ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨ ਰਿਹਾ ਪਿੰਡ ਵਾਸੀਆਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜੇਕਰ ਪ੍ਰਧਾਨ ਆਪਣੀ ਗਲਤੀ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ ਤਾਂ ਉਸਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ 295 ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਦਰਜ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇਗਾ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਕਮੇਟੀ ਨੂੰ ਵੀ ਬਦਲਿਆ ਜਾਵੇਗਾ ਜੱਸੀ ਤੱਲਣ ਅਤੇ ਸੁਖਦੇਵ ਸਿੰਘ ਖਾਲਸਾ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ 11 ਜੁਲਾਈ ਦਾ ਸਮਾਂ ਦੁਆਰਾ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਜੇਕਰ ਰਣਜੀਤ ਲਾਲ ਨੇ ਪਿੰਡ ਵਾਸੀਆਂ ਕੋਲ ਆ ਕੇ ਆਪਣੀ ਗਲਤੀ ਨਾ ਮੰਨੀ ਤਾਂ ਉਸੇ ਦਿਨ ਹੀ ਉਸ ਖਿਲਾਫ਼ ਮਾਮਲਾ ਦਰਜ ਕਰਵਾਇਆ ਜਾਵੇਗਾ ਅਤੇ ਨਵੀਂ ਕਮੇਟੀ ਵੀ ਬਣਾਈ ਜਾਵੇਗੀ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਸੰਬੰਧੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਮੁਖੀ ਰਣਜੀਤ ਲਾਲ ਨਾਲ ਸੰਪਰਕ ਕਰਨ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸ਼੍ਰੀ ਸੁਖਚੈਨ ਆਣਾ ਸਾਹਿਬ ਫਗਵਾੜਾ ਜਾ ਕੇ ਆਪਣੀ ਗਲਤੀ ਦੀ ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗੀ ਹੈ ਜਿਸ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਵੀ ਵਾਇਰਲ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਕਿਸੇ ਸ਼ਰਾਰਤੀ ਅਨਸਰ ਨੇ ਜਾਣਬੁੱਝ ਕੇ ਗੀਤ ਲਾ ਕੇ ਉਸ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਵਾਇਰਲ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਨੂੰ ਸਿਆਸੀ ਰੰਗ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਉਹ ਆਪਣੀ ਗਲਤੀ ਲਈ ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਭਾਜੀ ਅੱਜ ਪਿੰਡ ਵਿਰਕਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿੰਡ ਦੀ ਸੰਗਤ ਵੱਲੋਂ ਇਕੱਠ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਜੋ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨੀ ਇੱਥੋਂ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਅਰਦਾਸ ਭਵਨ ਵਿਰਕਾ ਪਿੰਡ ਦਾ ਇੱਕ ਮਸਲਾ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ ਸੀ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਵੱਲੋਂ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਹਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਲੱਚਰ ਗਾਣੇ 'ਤੇ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਕੇ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ 'ਤੇ ਪੋਸਟ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸੀ ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਵੀ ਇਸ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਰਿਗਾਰਡਿੰਗ ਹੋਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਸ਼ਿਕਾਇਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਆ ਚੁੱਕੀਆਂ ਕਿ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਨਾਮ ਚਰਚਾ ਵੀ ਕਰਵਾਈ ਜਾ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਇੱਕ ਵਾਰ ਪਹਿਲਾਂ ਸੋ ਸਾਰੇ ਪਿੰਡ ਦੀ ਸੰਗਤ ਜਿਹੜੀ ਆ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਪਿੰਡ ਦੇ ਸਰਪੰਚ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਭੈਣ ਜੀ ਦਰਸ਼ਨਾ ਕੁਮਾਰੀ ਜੀ ਉਹ ਵੀ ਨਾਲ ਖੜ੍ਹੇ ਨੇ ਉਹ ਸਾਰੀ ਪਿੰਡ ਦੀ ਸੰਗਤ ਜਿਹੜੀ ਆ ਇਸ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਕਮੇਟੀ ਦੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਦੇ ਧਿਆਨ 'ਚ ਲਿਆਉਂਦੀ ਸੀ ਔਰ ਲਗਭਗ 3 ਵਾਰ ਉਸ ਨੂੰ ਸੰਗਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੇਸ਼ ਹੋਣ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਦਰਖਾਸਤ ਦਿੱਤੀ ਜਾ ਚੁੱਕੀ ਆ ਵੀ ਉਹ ਸੰਗਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਵੇ
पर वो अपनी जिदबाजी करके जिहड़ा वो राजनीतिक कारण करके संगत दे विच पेश नहीं हो रहा। और अपने तौर पर गुरद्वारा सुखैराणा साहब जाके उसने अरदास करवा के कहा था भी मैं अपने आप को आप ही माफ़ करवा रहा। सो ये बड़ी निंदनयोग घटना हुई है और जिस दे लई आखिरी मौका एक गुरद्वारा साहब के प्रधान जी को परसों कट करके दिता गया और उदन जा तो वो अपना स्पष्टीकरण देंगे और संगती रूप के माफ़ी मंगणगे, नहीं तो पिंड की संगत ने फैसला किया है कि वो अपनी संगत की एक नवी कमेटी जी गुरद्वारा साहब की बना के उस तो अगला प्रबंध जोड़ा सुचजे ढंग अकाल तख्त साहब की मर्यादा के अनुसार चलाएंगे। सो ये घटनावान जड़िया साडा एक क्राइसिस है कि जिन्हों का असल च काम है कि गुरद्वारा साहब के अंदर की मर्यादा की है तो साड़ी एक पंथक तो शख्सी रहनी की हो सकती है किहोजी होनी चाहिए है। तो यहोजी जिम्मेवारियां सामने वाले गुरद्वारा साहब के प्रधानों अपने आप को नहीं पता कि गुरद्वारा साहब के अंदर की मर्यादा किवें बहाल कर। ये अपने आप बड़ी निंदनयोग घटना है और एक मौका जिहड़ा होर उस व्यक्ति स्पष्टीकरण देने लिए माफ़ी मंगने लिए संगती रूप में दिता गया ना आने की सूरत जिहड़ा अगला फैसला कि यह पिंड की संगत करेगी कि उन्होंने कानूनी कार्रवाई करवानी है या नवी कमेटी चुननी है, जो भी फैसला पिंड की संगत लेगी असी बतौर सिख जथेबंदियों वालों इन्हों का पूर्ण सहयोग करेंगे। खालसा जी जिवें उन्होंने कहा कि वह गुरद्वारा साहब जाके माफ़ी मंगया है तो एक सुनेहा भी जिहड़ा इत्थे तुहाडे पिंड बैठे हुए मीटिंग के दौरान भी आया कि ना मैं संगत जाना ना मैं गुरु घर आना। देखो ये जिनी निम्रता गुरद्वारा साहब के प्रधानों या कमेटियों में होनी चाहिए है बिल्कुल उल्ट एक अहंकारी रवैया और कोई भी यहोजा प्रोसैस जोड़ा जिद मर्यादा की उलंघना की जी माफ़ी है वो कुछ प्रोसैस होंगे ने संगती रूप के माफ़ी मंगी जाती है पांच प्यार अगे पेश होया जाता या अकाल तख्त साहब से मसला लिया जाता अपने आप तुम आप ही अरदास करके वो माफ़ी नहीं लै सकते वो माफ़ी देनी या नहीं देनी या वो माफ़ी की की सज़ा होएगी वह फैसला पिंड की संगत करेगी ना कि व्यक्ति अपने आप करेगा। सो उसके लिए एक मौका जिहड़ा होर लिखती रूप के सुनेहा दिता गया और श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी को भी बेनती पत्र दिता गया कि वो इस मसले च दखलदाजी करके इस मसले को कोई क्लोजर से लैके जाए। कदों का टाइम है जी? ये परसों का सवेरे 11 बजे का टाइम गुरद्वारा साहब का रखा। धन्यवाद साथियों। सब तो पहले जय भीम, क्योंकि आए नित दिन जो पंजाब हर जिले में जो कि साढ़े समाना तक आता तो लोग कहें यार भी दूसरी कास्टा के लोग सूँ पुछते हैं बई कहते जो ता बंदा कोई बेअदबी करता जो कोई गलत काम करता वो तुम की एक्शन लें असी दूसरे धर्मों के उपर तो बहुत परचे कराए। अज जो विरका पिंड जो मसला होया जिथे कि प्रधान मौजूदा देखो प्रधान का जो अहदा होंगे बहुत व्डा जिन्हों गुरु घर की मर्यादा बारे पता होना चाहिए उत्तर श्री गुरु ग्रंथ साहब महाराज का प्रकाश आ। सो आप मुछा बढ़ दे के कोई बनता नहीं भी आप कह दिए जी वो जो तुरदा सगा उस तो बाद उन्हें खुद कहा भी मैं जी मेरे गाने की जी एडिट किसी होर ने की शरारती आंसर कहता जो मैं ही उसे गुरु घर के बच्चे जो आप तुरना आया वो पोजिशन के बच्चे जाके मुछा बढ़ देना तो साबित होंगे भी वह खुद जोड़ा चाहता स भी उसके उपर मेरे से गाँव जोड़ा वो लगे। सो उन्हें गलबात भी हुई है उन्हें घर बैठे माफ़ी मंगी। देखो घर बैठे माफ़ी किसी नहीं देने का हड्डा जरा बनता नहीं है जिथे गुरु घर की बेअदबी हुई है उसे गुरु घर जाके उन्होंने माफ़ी मंगनी चाहिए पूरी संगत में क्योंकि संगत जोड़ा गुरु घर आला प्रधान का नहीं होंगे पूरे नगर का सारे जिहड़े आ श्री गुरुदास साधु संपदा सोसायटी जी इन्हू देख रेख कर रही है अपने जिन्हें भी श्री गुरुदास महाराज के गुरु घर आ जिथे गुरु ग्रंथ साहब महाराज का प्रकाश आ। अज मैं साडे बाबा जी भी आए आ साडे भरा वीर भी आ सारी कमेटी जो इन्होंने दसिया सो पर उन्हें सारे नगर इकट्ठे होने के बावजूद ही उन्हें कहा भी ना मैं इतने आना आ भी उत्थे आना। देखो ये होंगी है जिद क्योंकि जिद का जो नतीजा हों बड़ा भयानक हों इस करके जोड़ा आ परसों जी मीटिंग 11 तरीक की सारे की सर्वसम्मति ने जी मीटिंग रखी है उस गुरु घर में तो नवी कमेटी बनाई जाऊंगी कमेटी बनाने के बाद वह बंदे भी उत्थे सदे जाऊँगा सद के जेकर वह सारे माफ़ी जी नहीं मंगता तो वे उपर परचा भी जोड़ा 295 का उस दिन जोड़ा आर कराया जाऊँगा कोई अगे नहीं पाया जाऊँगा। इस तरह उन्होंने चाहिए भी आप अपने पिंड अपना नगर ये सारे लोग अपने हैं जे आप गलती की जे मैं ही गलती की तो मैनू माफ़ी मंगने में अपने समाज के कोई वही आप लगता जिद नहीं होनी चाहिए। सो कई लोग जोड़े चुक देंदे होने भी यार अगे आ जा पर जो दिल्ली का रास्ता सारे दसते हैं पर नाल जाता कोई नहीं है भी आप बार नहीं दें भी चंगी तरह अपने उस दिन इतने आ के माफ़ी मंगना नहीं तो जरा आप सारे ने फैसला किया तो उपर परचा भी जरा उस दिन कराया जाऊँगा। सो सारे बेनती है भी होर जे गुरुदास महाराज मनने वाले लोग है जोड़े साढ़िया बाबा जी सिख संत होर जथेबंद सारे उस दिन सारे सदा दें भी सारे साथी जरा वही मात्रा से आप पहुंचीए ता जो जी घटना आ होर कि पिंड में जो नाम वापर सके। सो इस करके सारे बेनती करते हैं सारे जय भीम जय भारत सत्कार दो मेरे नगर निवासी बारहों आए वीर मेरे
मैं बहुत ही उन्होंने धन्यवाद करती हूँ। साढ़े पिंड बिरका दे विच एक बहुत ही कानूनी हरकत रणजीत लाल ने की है गुरद्वारा साहब के संबंध में असी उन्होंने पंचायत तौर पर पहला भी बुला चुके हैं लेकिन अज भी उसनों टाइम दिता सी वो दो बारी पंचायत दे बुलाने दे सर समूह संगत के कहते साढ़े पंचायत दे नहीं आया असी सारे ध्यान दे जाती है तो वह पं इतें समूह नगर के माफ़ी मांग लगे वो कहता मैं नहीं आना ये नाल मैं सारी संगत के नाल सहमत हाँ कि जो उन्होंने सज़ा देनी है मैं पिंड वाले के नाल हाँ कि जो उन्होंने सज़ा देनी है दे सकते हैं पिंड वाले जे मैं हजे भी उन्होंने टाइम दिनी हाँ कि समूह संगत दे आ के माफ़ी मांग लवे नहीं तो जो सारे की सलाह होगी उत्ते कार्रवाई की जाऊगी तो असी सारे पिंड वाले वो खिलाफ होवे तो असी डट के वे कार्रवाई करावे। प्यारी सात संगत जी वो साढ़े को अनजाने गलती हो गई सी जो असं भुल पछाण आए हाँ माफ़ करना। वाहेगुरू जी का खालसा वाहेगुरू जी की फतेह। प्यारी सात संगत जी धन धन श्री गुरु रविदास महाराज जी धन धन श्री गुरु ग्रंथ साहब जी महाराज साढ़े को अनजाने दे विच एक गलती हुई सी उसकी भुल पछाण लई अज असी श्री धन धन श्री गुरु हरगोबिंद साहब जी दे दर ते आए हाँ महाराज सानू बख्शन संगत भी सानू बख्शे असी चरणा दे विच सिर नू झुका के संगत दे भी ते श्री गुरु ग्रंथ साहब दे भी असी माफ़ी मंगते हैं। हाँ जी उस तो बाद असी सिखी जिहड़ी सबर सूरत दे विच असी आउण दी जिहड़ी आ कोशिश करांगे ठीक नहीं रहत मर्यादा दे विच सिखी दे ठीक नहीं तो छेती तो छेती असी करांगे। धन धन सतगुरु रविदास महाराज जी धन धन श्री गुरु रविदास महाराज। वाहेगुरू जी का खालसा वाहेगुरू जी की फतेह। पिछले दिन रविदास महाराज जी के गुरद्वारे बिरका विखे जो ग्रंथी अते प्रधान अनजाण पुणे विच उन्होंने अंदर जो वीडियो बनाई सी और इसमें वायरल भी हुई आदि पछाताप के वजों गलती भुल बखाने वास्ते छेवें पातशाह श्री गुरु हरगोबिंद साहब जी के पवित्र स्थान गुरुद्वारा सत्यनारायण साहब विखे संगति रूप में आए उन्होंने दोहां ने कड़ा प्रसाद करा के गुरु महाराज के चरणों में अरदास बेनती करके भुलां बख्शाइया तो संगति रूप में उन्होंने माफ़ी मंगी आ गुरु महाराज कृपा करे आने वाले समय से इन्हों समत बख्शिश करे ये सिखी सिद्धांतों से पहरा दिते हुए गुरु घर की सेवा कर होर भी कोई कूणताइया जड़िया कोई भी करता उन्होंने प्रति भी सचेत होकर करे और नाल ही उन्होंने प्रधान साहब ने यह भी कहा कि मैं आने वाले समय में सिखी शुरू में आवागा गुरु महाराज इन्हों समत बख्शिश करें और आप सारे सचेत होइए क्योंकि अज नैगेटिव गल न बहुत ज़्यादा फैलाया जा रहा इस करके अपना सब का फर्ज बनता भी कोई भी गल होंगी उन्होंने सचेत होकर आप उसका जो सही निपटारा करिए तो इन्होंने आप महसूस करते हुए मनो महसूस करते हुए जो भुल हुई आदि आके छेवें पातशाह जी के पवित्र स्थान पर गुरद्वारा सत्यनारायण साहब विखे संगति रूप में संगत तो भी माफ़ी मंगी धन गुरु ग्रंथ साहब जी के चरणों से हो खड़ो के अरदास बेनती करके माफ़ी मंगी आ और अगे तो महाराज तो आशीर्वाद लिया कि सानू बख्शिश करी कि अगे तो यदि भुल ना हो आने वाले समय में असी सिखी सिद्धांतों से पहरा दे के गुरु घर की सेवा करिए बहुत बहुत धन्यवाद। वाहेगुरू जी का खालसा वाहेगुरू जी की फतेह।